अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है, कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। आज कुत्तों का वक्त है, कल हमारा दौर आएगा। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल। इस क्लिप के वायरल होने के बाद राइट विंग ग्रुप ने हंगामा किया, एहतजाज किया और कहा गया मुफ्ती सलमान अजहरी अपने शेर के दूसरे मिसरा में जो कह रहे हैं आज कुत्तों